प्राइस और सलान भाई आज दे रहे हैं वो चैलेंज प्राइस है, वो पाकिस्तान में आपको कहीं से भी नहीं मिलने वाली। लेकिन सबसे कम कीमत में हम दे रहे हैं, ये हमारा चैलेंज है। पूरे पाकिस्तान में कोई भी इस रेट पे नहीं दे सकता। इतनी ज्यादा इतनी जल्दी गर्म पानी में डाल चुका है। ये अब टेस्ट भी इसका कर रहे हैं, पानी में हाथ भी डाल रहे हैं, लेकिन इससे कोई करंट नहीं लग रहा। ठीक, अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। ये जो चीज़ आप मेरे पास देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा डिमांड है इस वक्त। इसको कहते हैं इलेक्ट्रिक रॉड हीटर, जिसको शॉक रॉड हीटर भी कहते हैं। फेसबुक, इंस्टाग्राम, जहां भी आप चले जाएं आपको इसके एड्स देखने को मिल रहे हैं। लोग बहुत ज़्यादा इसके बाइंग कर रहे हैं। 1000 से लेके 1500 रुपये में मार्केट में इस वक्त सेल हो रहा है। मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर भी ये चीज़ दिखा रहा हूँ, आप साथ साथ देखते भी जाएँ ये कितनी इसकी डिमांड है और किस रेट पर ये सेल हो रहे हैं। आज की वीडियो में आपको स्पेशल इसका टेस्ट भी करके दिखाने वाले हैं। मुकम्मल इसका टेस्ट दिखाएंगे कि कितनी देर में इसका पानी गर्म होता है। ये F8 है, 2000 वाट वाला ये रॉड है, आपको 1000 वाट वाला भी मिल जाएगा। तो प्राइस और सलान भाई आज दे रहे हैं वो चैलेंज प्राइस है, वो पाकिस्तान में आपको कहीं से भी नहीं मिलने वाली। समझ लें कि होल सेल से भी ऊपर आपको प्राइस मिलने वाली है। तो सबसे पहले अरसलान भाई आपने मुझे बताना है कि इसकी डिमांड कितनी है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम फैमिली। सबसे पहले भाई ये जो रॉड है इस टाइम ये हमारे पास एक ओपन है पीस, ठीक है। ये क्वालिटी में बहुत अच्छा है और ये चाइना से इम्पोर्टेड है, ठीक है। यहाँ पे आप पाकिस्तान में कहीं से भी सेल परचेज़ करके देख लें, ये आपको पाकिस्तान में मिलेगा कम से कम मिनिमम प्राइस में 1000, 1200, कुछ लोग 1500, 1700 में भी सेल कर रहे हैं। लेकिन सबसे कम कीमत में हम दे रहे हैं, ये हमारा चैलेंज है। पूरे पाकिस्तान में कोई भी इस रेट पे नहीं दे सकता। लेकिन प्राइस अभी नहीं बतानी, प्राइस हम लास्ट में बताएंगे, पहले इसका हम टेस्ट करेंगे। अरसलान भाई इसकी सेफ्टी क्या है यार? इसकी मुझे समझ नहीं आ रही। जो शौक नहीं लगता आपको, इसका करंट नहीं लगता, मतलब बच्चे वगैरह अगर इसमें हाथ डालते हैं, कोई भी हाथ डालता है तो इसमें करंट क्यों नहीं लगता? इसकी क्या वजह है? सबसे पहले बात तो भाई ये है कि ये जो इसका एरिया है ये है शॉक प्रूफ, क्योंकि यहाँ से पानी अगर इंटर होगा रॉड के साइड पे, ठीक है, तो ये शॉर्ट करेगा। अगर ये नहीं होगा तो राइट सी बात, आपको भी पता है, ये आप शॉक नहीं कर सकेंगे किसी किस्म का भी। उसके बाद ये जो एलिमेंट है ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है। इसके ऊपर जो पाइप है, ये रॉड जो बना हुआ है वो एलुमिनियम का है, क्वालिटी में बहुत ही अच्छी है, ठीक है। इससे बाद मैं आपको चेक करवाता हूँ, लाइव आपको डेमो मिल जाएगा, ठीक है। चेक करवा देते हैं आपको। चले हम डेमो करते हैं। कैमरामैन साहब इधर जरा देखना एक बार। चलें लाइव आपको टेस्ट करके दिखा रहे हैं। ये देखें अभी रॉड पहले तो चेक करें, ये फ़ौरन हीट होना शुरू हो गया। ये चेक करें, फ़ौरन हीट होना शुरू हो गया। ये देखें इतनी ज्यादा इतनी जल्दी गर्म। ये चेक करें जरा। अच्छा ये पानी में हमने डाल दिया, ये दिखाना जरा पानी। ये देखें पानी। अच्छा रॉड पानी में डाल चुका है। ये अब टेस्ट भी इसका कर रहे हैं, पानी में हाथ भी डाल रहे हैं, लेकिन इससे कोई करंट नहीं लग रहा। ठीक है, और ये पानी आप चेक कर सकते हैं किस तरह ये गर्म हो रहा है। ये देखें, मतलब कि ये चंद सेकंड में ये गर्म हो रहा है। अच्छा ये कितनी देर में ये फुल पानी गर्म कर देगा? ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट में आपकी ये पूरी बाल्टी पानी की गर्म कर देगा। मतलब अगर फुल बाल्टी आपने फुल पानी से भरी हो ना तो 5 से 8 मिनट ज़्यादा लगेंगे और ये फुल गर्म हो जाएगी। तो डेमो तो हमने आपको दे दिया है। तो अगर आपने परचेज़ करना है तो मैं इनका नंबर अपनी स्क्रीन पर शेयर कर दूंगा, नीचे चल भी रहा होगा। तो आपने जस्ट इनको मैसेज करना है तो आपने बाय कर लेना। लेकिन रेट की अब बात रहेगी, या रेट हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो कि चैलेंज रेट है। कोई भी इस चैलेंज को अभी तक तोड़ नहीं सकेगा। तो अरसलान भाई आप रेट हमें बता दें कि इसका रेट आप क्या देने वाले हैं? भाई ये चैलेंजिंग प्राइस है, पूरे पाकिस्तान में किसी को भी आप चैलेंज कर सकते हैं इजीली। ये सबसे कम रेट हम दे रहे हैं, ठीक है। ये आपको सिर्फ मिलेगा 500 रुपीज़ में। अच्छा 500 रुपये में ये आपको रॉड मिलने वाला है, जो कि आप 1200, 1000 रुपये में परचेज कर रहे थे। अच्छा एक पीस भी आप इतने में देंगे? एक पीस भी इतने में मिलेगा इंशाल्लाह आपको। ये होलसेल से भी कम प्राइस है, सब मिले कि ये कंपनी की प्राइस है। ठीक हो गया, मतलब क्वांटिटी लें, एक पीस लें। अगर आप इधर आके बाय करना चाहते हैं, एड्रेस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा, लेकिन स्क्रीन पर आपको एड्रेस शो हो रहा, आप वहां से भी बाय कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर देना ताकि नई वीडियो आप तक बहुत जल्द पहुँच सके। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।